हेलो वीडियो में आज हम बात करेंगे जेडेक्स सिरप बारे। हम जानेंगे जेडेक्स सिरप किस चीज़ में काम आती है, कैसे काम करती है और कैसे पिलाना चाहिए उसके बारे में जानेंगे, और इसका साइड इफेक्ट क्या है उसके विषय में बात करेंगे। चलिए बात करते हैं। जेडेक्स सिरप जो ड्राई कफ है, जिसको रिलीफ देता है खांसी, जो सूखा खांसी होता है, तो उसमें आप ये दवा ले सकते हैं। यहाँ लिखा हुआ है क्विक रिलीफ या सूथिंग। तो ये दवा, इसका कॉम्पोजिशन जो है डेक्सामेथासोन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोराफेनिमाइन है मिलेटर। ये अच्छी कफ सिरप है जो सूखा खांसी के लिए बेहद रिलीफ देता है, बहुत जल्दी का आराम करते हैं। जब